इफ यू आर ए कंटेंट क्रिएटर और आपको हर एक को ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट चाहिए होते हैं तो आपको गूगल पे जाके टाइप करना है माई इंस्टेंट्स और जो फर्स्ट वेबसाइट आएगी इसे खोलते ही आपके सामने ये सारे ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट्स आ जाएंगे। और आप यहाँ से कैटेगरी भी सिलेक्ट कर सकते हो जिसमें बहुत सारे ऑप्शंस हैं। लेट्स टेक दिस मीम्स ऑप्शन और यहाँ पे सारे ट्रेंडिंग मीम्स के साउंड्स होंगे। गिरीश का सुनने का गाना बैगन अमेरिका क्या कहता था? बकचोदी मत कर लौड़े। नाउ लेट्स गो टू मूवीज। बात तो सही है। एनिमे। इन्हें आप एक ही क्लिक में डाउनलोड कर सकते हो एंड यू कैन यूज इट फॉर फ्री।